typical inlet and outlet arrangement. Okay, so for any like sedimentation basin, we can say that if influent pipe is coming, as we can have buffer for entry at the different levels at the inlet, or in order to reduce the turbulent, we can have one buffer so water enters from here and then another buffer for so giving the multiple opening. Okay, we may have influent channel with bottom opening, so channel in water is coming here and it is actually being released from the bottom instead of top, so that will also reduce the turbulence here. We can have basically a weir kind of thing, so water entering here and this subsidizes the turbulence and then water overflow through the weir and then it is basically passed through a buffer. So these kind of inlet arrangement. And for outlet, we can have V notches, effluent launder, so water basically coming through these V notches like this, what we see here, these V notches, it is in, so from the tank, it is entering through these V notches launder and then coming into the outlet channel. Okay, or again we may have just a simple weir and then from weir it basically crosses here and then collect in the effluent pipe. So this kind of system may also be used. So these are some of the recommended inlet and outlet arrangement. Now one last thing that the other thing was it was shown was about the tube settler, but tube settler we will see in the next lectures because now we are still into the sedimentation tank. Okay, just give me a minute. Once proper flock has formed, it must be separated from the water through sedimentation or clarification. This process takes place in a rectangular, square, or round tank called a sedimentation basin or clarifier. It should be noted that direct filtration plants do not include a sedimentation or clarification unit process. Solid particles are kept in suspension in water as long as it flows with sufficient velocity and turbulence. Sedimentation removes flock by slowing the flow of water and decreasing turbulence. The heavier flock particles drop to the bottom and clarified water is collected from the top for filtration. Traditional sedimentation basins have four zones. One, the influent or inlet zone decreases the velocity of the incoming water and distributes the flow evenly across the basin. Two, the settling zone provides the calm area necessary for the suspended material to settle. Three, the effluent zone provides a smooth transition from the settling zone to the effluent flow area. It's important that currents don't stir up any settled solids and carry them into this area. Four, the final zone is the sludge zone, where settled solids are separated from other particles in the settling zone. There are many variations in design for sedimentation basins. The two most common types are rectangular and circular clarifiers. In a rectangular clarifier, water flows across a rectangular basin. A circular sedimentation basin can be either center-fed or perimeter-fed, where water is introduced to the clarifier in the center or on the perimeter, where the water is allowed to flow unperturbed throughout the basin. Plates and tubes may also be used to increase the surface area available for settling, allowing for increased flow rates and enhanced settling in a smaller basin. As water travels up through them,
Instead of having to settle as much as 10 or 15 feet, particles have to settle only a matter of inches to reach the surface of a plate or tube. As particles continue to settle out and build up, they can slow down the tube or plate and eventually settle to the bottom of the basin. I hope you are able to hear my voice. Okay, so इसमें ना maybe you must have not understood it clearly, but let me just show you. ये जो diagram या फिर ये जो तुमको picture दिख रहा है, the same thing you have in your book also. Like understand this how the working is. In this is now the circular sedimentation tank. कि जहाँ पे from this you can see this grey pipe. इस pipe से जो है water आता है raw water, and then it is spread through the whole area of your circular tank, ठीक है? तो ये जो है, जैसे इसमें से पानी आते जाएगा, ये जो है, ये टैंक में फिल होते जाएगा. The moment ये टैंक फिल होते जाएगा, पूरा डेप्थ कवर करते जाएगा, तब तक जो है, वेलोसिटी ऑफ द वाटर इज सो लेस. बराबर, हम लोग रुका तो नहीं रहे पानी, वी आर रिड्यूसिंग द वेलोसिटी. सो द वेलोसिटी ऑफ द वाटर फिलिंग इनसाइड द टैंक दैट इज कवरिंग द होल डेप्थ इज सो लेस दैट कि इतने प्रोसेस में दैट इज डेप्थ पूरा कवर करने तक ओके दैट वाटर द सेडिमेंट्स इन द वाटर आर गोइंग टू सेटल डाउन. ठीक है, आफ्टर इट फिल्स इन योर टैंक जितना भी ओवरफ्लो वाटर है ऊपर का जो अच्छा अच्छा पानी है, ठीक है, मतलब फ्री ऑफ सेडिमेंट्स, दैट वाटर इज goes to this, overflows into this effluent zone. Okay? And so ये क्या है? ये जो दिख रहा है ना तुमको, ये जो क्रेन जैसा, ये क्या है? So they are called the mechanical scrapers. Okay? Because now we have like when you go to a treatment plant, water treatment plant, or else we will see how we can arrange to show it to you. So what happens is ये जो है ना, जैसे ये यहाँ पे दिख रहा है अरेंजमेंट, सेम अरेंजमेंट जो है इस साइड भी है. ओके, तो ये तो हाफ दिखा है ना, तो सेम अरेंजमेंट उस साइड भी है. एंड दिस पर्टिकुलर दिस आर कॉल्ड दिस स्क्रैपर्स, मैकेनिकल स्क्रैपर्स. ठीक है, दिस स्क्रैपर्स कंटिन्यूअसली रोटेट एट अ वेरी स्लो वेलोसिटी. ये पूरे तुम्हारे नीचे के सर्फेस में रोटेट होते जाता है. क्यों होता है? व्हाट इज द यूज ऑफ दिस? जितना भी स्लज इधर सेटल होने वाला है एट द बॉटम ऑफ द सेडिमेंटेशन टैंक, इट हैज टू बी क्लीन ऑल्सो. अब ऐसे तो नहीं कर सकते कि पानी पूरा निकाल देंगे और फिर स्लज उसको मैनुअली निकालेंगे, साफ करेंगे सेडिमेंटेशन टैंक, फिर से रिफिल. उतना वी कैन नॉट, यू नो, उतना टाइम नहीं है पानी को हम लोग को कहीं पे तो एक प्रोसेस रुका के रखने के लिए. वी डोंट हैव दैट मच टाइम. ओके, एंड वी वांट समथिंग मैकेनिकली टू बी डन. सो फिर ये मैकेनिकल स्क्रैपर्स क्या है? दिस रोटेट कंटिन्यूअसली अराउंड दिस एक्सिस. ठीक है, ये और ये दोनों भी आर्म्स धीरे धीरे रोटेट होते जाते हैं, एंड जितना भी स्लज यहाँ पे सेटल होते जाता है बॉटम में, उसको वो साफ करते जाते हैं, एंड दे यू नो ट्रांसफर इट टू दिस पर्टिकुलर पिट. इफ यू सी, ये जो है, ये जो वाटर के लिए था, ओके, इनलेट, एंड बट यू कैन सी दिस ब्लैक कलर. सो दिस इज नथिंग बट दिस स्लज डिपोजिशन. एक हॉपर है, ओके, हॉपर शेप की, जिधर स्लज डिपॉजिट हो रहा है, एंड देन दैट स्लज इज लेट आउटसाइड. ठीक है, थ्रू दिस पाइपलाइन. तो ये इस हॉपर में आता कैसे है? तो ये जो आर्म्स है, मैकेनिकल आर्म्स, ओके, फिर वो पूरा नीचे बेड पे जितना भी स्लज है उसको सरकाते जाते हैं, बिकॉज दे आर कंटिन्यूअसली रोटेटिंग एंड कंटिन्यूअसली रिमूव होते जाते हैं, एंड रिमूव होते होते सारा स्लज को इधर ढकेलते जाते हैं. ओके, सो इट इज एक्चुअली दैट टाइप ऑफ वर्किंग. ओके, ये जो ऊपर तुमको दिख रहा है, दिस इज नथिंग बट पूरा जो पानी है ना, बराबर, अभी तुमको क्रॉस सेक्शन एरिया अगर दिखाएगा, ये जो ग्रे पार्ट दिख रहा है, ये एक्चुअली उन्होंने वॉल दिखाया है कि इतना पानी फिल है, एंड थोड़ा सा एक्स्ट्रा हम लोग फ्री बोर्ड के लिए वगैरह अगर रखते हैं, तो दैट इज व्हाई यू कुड सी दिस ग्रे पार्ट, दैट इज द वॉल ऑफ योर सेडिमेंटेशन टैंक. ये जो है ना, ये ब्रिज जैसा पार्ट है,
ओके इनसाइड योर सेडिमेंटेशन टैंक की ये जो हाइड्रोलिक अरेंजमेंट है, फॉर एग्जांपल पूरा पूरा फॉर एग्जांपल कभी उनको सेडिमेंटेशन टैंक अच्छे से क्लीन करना है या कुछ ये मैकेनिकल आर्म्स में प्रॉब्लम आ गया. ओके सो देन हाउ वी कैन गेट इनसाइड इट एंड सी. सो दिस पर्टिकुलर ब्रिज टाइप अरेंजमेंट इज मेड फ्रॉम द सेंटर टू द सेंटर टू फ्रॉम द सेंटर टू द वॉल, दैट इज वॉल ऑफ योर सर्कुलर सेडिमेंटेशन टैंक. ओके सो दैट आई विल शो यू वंस. सो दिस इज हाउ एक्चुअली इट लुक्स लाइक. एंड प्लस बिकॉज वी हैव सीन नाउ इन द इनलेट एंड द आउटलेट अरेंजमेंट, जैसे यहाँ पे अभी एफ्लुएंट जोन दिखाया है, बट यू जस्ट नाउ आई हैव शोन यू इन द वीडियो कि आइदर वियर्स आर प्रोवाइडेड और आइदर वी नॉचेस आर प्रोवाइडेड. नाउ आई डोंट नीड टू एक्सप्लेन यू वॉट आर वी नॉचेस एंड वॉट आर वियर्स. ओके नाउ वो क्यों प्रोवाइड करते हैं, सो दैट यू कुड मेजर द डिस्चार्ज. तुमको पता है ना कि वी नॉचेस या वियर्स से हम लोग डिस्चार्ज जो है वो इजिली मेजर कर सकते हैं, बराबर. तो टू मेजर द डिस्चार्ज ऑफ द एफ्लुएंट सच वी नॉचेस एंड द वियर्स आर प्रोवाइडेड. एक तो एफिशियंटली पूरा डिस्चार्ज उस वो चैनल में चला भी जाता है अच्छे से, एंड प्लस यू कुड इजिली मेजर द डिस्चार्ज ऑल्सो. ओके नाउ आफ्टर दिस सम थियोरेटिकल पार्ट, नाउ यू हैव टू गो थ्रू द डिजाइन कंसिडरेशन ऑफ योर सेडिमेंटेशन टैंक विच नाउ यू विल हैव टू राइट ऑल्सो. शेयर द स्क्रीन. तो दिस वॉज लाइक माई हैंड रिटन नोट्स थोड़ा बहुत अबाउट द डिजाइन कंसिडरेशन ऑफ द सेटलिंग टैंक, सो विच यू विल ऑल्सो हैव टू राइट. ओके सो प्लेन सेडिमेंटेशन दैट इज टाइप वन सेटलिंग, दैट इज इसमें कोई कोएगुलेंट्स एड नहीं किया है. प्लेन द पार्टिकल्स आर गोइंग टू सेटल डाउन बाय देयर ओन. ओके so when we talk about plane sedimentation where particles are going to settle down by their own, it depends upon three things: velocity of the flow, viscosity of the water, and the size and shape and specific gravity of the particle. Okay, so all these are the three factors on which the settlement of the particle depends. Now velocity of flow to humko pata hai na ki agar velocity water ka jitna zyada kam rahega ओके उतने में तुम्हारा पार्टिकल जो है वो इजिली सेटल हो जाएगा, यू नो दैट, करेक्ट. सो दैट इज योर वेलोसिटी ऑफ फ्लो, ऑब्वियसली डिपेंडिंग अपॉन द वॉटर का कितना वेलोसिटी है. अगर बहुत फास्ट मूविंग वॉटर है तो ऑब्वियसली टाइम मिलेगा ही नहीं सेडिमेंट्स को सेटल होने के लिए, दे विल ऑल्सो फ्लो विद द वॉटर. सो जितना कम वेलोसिटी है उतना एफिशियंटली जो है वो सेडिमेंट्स उसमें सेडिमेंटेशन टैंक में सेटल हो सकते हैं, करेक्ट. Then you have viscosity of water. अभी viscosity of water कैसे? Now you know कि हम लोग temperature अगर बढ़ाते हैं, बराबर, कोई fluid का, जैसे water भी एक fluid है, अगर हम temperature बढ़ाते हैं कोई liquid का basically, तो the viscosity reduces, right? As the temperature increases, the viscosity decreases in terms of liquids, correct? तो अगर viscosity decrease होता है fluid का या liquid का, okay, so then resistance to the flow, okay, yeah, that also reduces. So अगर viscosity कम है, मतलब temperature ज्यादा है, तो liquid का अगर viscosity कम हो रहा है, या liquid बोले तो water का अगर viscosity कम है, तो particles will settle down easily without any resistance. Okay, so लेकिन viscosity यू कैन नॉट कंट्रोल द टेम्परेचर ऑफ द वॉटर. ऐसे थोड़ी करेंगे कि हम लोग पानी को इन द सेडिमेंटेशन टैंक वी विल कीप ऑन बॉइलिंग द वॉटर, ऐसे प्रैक्टिकली पॉसिबल है क्या? सो दैट विस्कोसिटी कम से कम होते जाए और पार्टिकल्स को रेजिस्टेंस ना मिले फ्लो को, और रेजिस्टेंस ना मिले एंड इजिली सेटल हो जाए. सो दैट वी कैन नॉट एक्चुअली प्रैक्टिकली डू. ओके एंड दैट इज वाई विस्कोसिटी ऑफ वाटर इतना कंसिडर नहीं करते हैं, बट इट इज ऑल्सो वन ऑफ द फैक्टर कि अगर विस्कोसिटी कम है कोई लिक्विड का या वॉटर का, ओके सो देन द रेजिस्टेंस फॉर द पार्टिकल्स टू सेटल डाउन इज ऑल्सो लेस एंड दे कैन इजिली सेटल डाउन, इट्स लाइक दैट. ओके बट प्रैक्टिकली वी कैन नॉट कंट्रोल द टेम्परेचर विच अफेक्ट्स द विस्कोसिटी ऑब्वियसली, सो वी कैन नॉट कंट्रोल द टेम्परेचर ऑफ द वॉटर इन अ वॉटर ट्रीटमेंट प्लांट. ओके
then size, shape, and specific gravity of the particle. Now this you know, size, shape, and specific gravity, okay, of the particle. So depending upon these three factors, the settling velocity of a spherical particle is expressed by Stokes' law. इसको स्टोक्स लॉ बोलेंगे हम लोग, विच गिव्स द स्टोक्स इक्वेशन विच इज नथिंग बट सेटलिंग वेलोसिटी इज इक्वल टू जी बाय 18 जी माइनस 1 दिस इज कैपिटल जी माइनस 1 डी स्क्वायर बाय न्यू ओके वेयर इन दिस जी इज नथिंग बट द एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी करेक्ट स्मॉल जी देन दिस जी इज नथिंग बट स्पेसिफिक ग्रेविटी स्पेसिफिक ग्रेविटी व्हाट इज स्पेसिफिक ग्रेविटी It is the density of the particle upon the density of water. क्योंकि अभी दो ही चीज है ना, particle and water. Okay, so specific gravity अगर हम लोग बोलते हैं specific gravity of the particle. Okay, क्योंकि specific gravity का particle का specific gravity ज्यादा है तो वो immediately settle down हो जाता है. Correct? So specific gravity of the particle is nothing but the density of the particle upon the density of the water. Small d, that is diameter. Upon nu, that is kinematic viscosity in meter square per second. Whatever. So this is how this all three terms, that is velocity of flow, viscosity of the water, and size, shape, specific gravity of the particle, that all three factors which are responsible for the settling velocity are given by this formula. That is called the Stokes equation. Vs is equal to g by 18, g minus 1, d square. By new. Okay. So write this particular formula. I'll give you 2 minutes. 2 minutes with Adai. Jaldi likho. I won't give everything to write, but whatever is important to write, please. So you see from this formula how this kinematic viscosity is inversely proportional. Barabar, viscosity of the water agar kam hai, okay, so settling velocity will be more. Easily the particles will settle down. Viscosity agar zyada hai, pata hai na, agar viscosity zyada hai, toh matlab thickness zyada hai. Obviously settling velocity will reduce. Similarly, agar diameter of the particle is more, that is, it is larger in size, the settling velocity will be more. It will settle, ज़्यादा वो float होते नहीं बैठेगा, immediately settle down हो जाएगा, बराबर. Similarly, specific gravity of the particle, if it is more, heavier particle, obviously it will settle down immediately. That is, Vs will be directly proportional to it. Okay. So write down this, all things, also the unit also.
I'll move. I hope you people have written this. Written this. Okay. And move forward. अभी मुझे पता भी नहीं तुम लोग लिख रहे हैं या नहीं लिख रहे हैं. But please do write because this will be helpful for you while solving the numericals. Otherwise, I don't. You know, I don't give much to write. Okay. So I'll move forward. See, as I told you, if this is also like an upflow, this is written upflow clarifier. Upflow clarifier, what is the upflow sedimentation tank only? Okay, and which is actually circular. अभी ये तुमको cross section दिखाया है, बराबर. Wherein this raw water, which is particles plus liquid, it enters into the sedimentation tank, like you see here. Okay, overflows from the sedimentation tank into this outflow. Okay, so this is how the sedimentation tank is, and then you have what do you say? Two types of velocity, because now this is an upflow. जैसे रेक्टेंगुलर टैंक में मैंने बोला था इनलेट टू आउटलेट फ्लो होता है अलोंग द लेंथ, बराबर. इसमें अलोंग द लेंथ नहीं फ्लो हो रहा है, इट इज एन अपफ्लो क्लेरिफायर, करेक्ट. सो दिस वेलोसिटी, ये यहाँ पे दिख रहा है वी वन, एंड यहाँ पे वी वन इक्वल टू वी ओ है ये. ओके, सो यू आर सपोज टू ड्रॉ दिस डायग्राम ऑल्सो. लेट मी जस्ट एक्सप्लेन यू. फ्लो वेलोसिटी, दैट इज वॉटर, रॉ वॉटर इज गोइंग टू फ्लो upflow, correct. So that flow velocity of the water is nothing but which is written as v1. वही जो particles हैं वो settle down हो जाएंगे, obviously reverse direction, नीचे settle down होते जाएंगे. That velocity is written as vs. Now you know that settling velocity vs लिखते हैं. Flow velocity written as v1, and v O is nothing but the overflow velocity. This V1 equal to VO. ये हमने पहले lecture में देखा भी था, and I'll again show you at the bottom there is again the formula written wherein V1 is equal to this VO, which is overflow velocity. तो ये overflow velocity क्या है हम लोग फिर से देखेंगे, ठीक है. Then you have this surface area AS. Okay, मतलब surface area, right? So that is your AS, क्योंकि दो एरियाज होते हैं, एक सरफेस एरिया भी होता है और एक क्रॉस सेक्शन एरिया भी होता है. और अभी इसमें हम लोग सरफेस एरिया का बात करें. ए एस, आउटफ्लो, सेटल पार्टिकल्स रिमूवल. ओके, रॉ वाटर लिक्विड फ्लो रेट इज रिटन एज क्यू. फ्लो रेट जब ये हम लोग बोलते हैं, इट इज द डिस्चार्ज, मतलब फ्लो रेट ना कितने रेट से फ्लो हो रहा है. ओके, मीटर क्यूब पर सेकेंड. Discharge upon time is the flow rate. वो जो flow है, पूरा amount of quantity है, वो कितने rate से flow हो रहा है. तो हम जिस rate से flow हो रहा है, मतलब हम लोग per unit time लेते हैं ना. तो Q is nothing but the discharge, which is nothing but the flow rate, which is expressed as meter cube per second. ठीक है. तो जो overflow velocity है, V O. V0 मत बोलना, मेरे से भी कभी कभी V0 हो जाता है बोलते बोलते. इट इज V0, V0, इट इज VO. O stands for the overflow velocity. VO is nothing but the discharge upon the surface area. Velocity in the velocity by which it is getting overflowed through this outflow channels. So discharge in that particular sedimentation tank upon the surface area, meter cube per second, meter square. So that gives me meter per second, which is actually nothing but the velocity of flow. इसलिए हम लोग इसको V1 is equal to VO लिखते हैं. Okay, but VO को हम लोग कभी भी meter per second में हम लोग इसका unit नहीं रखते हैं. मैंने बताया था last lecture में. Obviously, अगर इसको meter cube per second divided by meter square करती हूँ, तो ये meter per second ही आएगा, which is nothing but the flow velocity. वही आएगा वो. Okay, but because there is this term overflow velocity. Okay, तो जिसमें हमको बताना है कि उतने particular टैंक के सरफेस एरिया से कितना डिस्चार्ज पूरा ओवरफ्लो हो रहा है. सो दैट इज डिस्चार्ज अपॉन दी, उसके डेफिनेशन में डिस्चार्ज अपॉन दी सरफेस एरिया. तो इस जो डेफिनेशन में दिया है, फिर उसको या मीनिंग दिया है ओवरफ्लो वेलोसिटी को, उसका हमें चेंज नहीं करना है भाई, चेंजिंग द यूनिट. तो इसका जो है फॉर्मूला भी यही रहता है, क्यू अपॉन एस, और इसका यूनिट भी वही रहता है मीटर क्यूब पर मीटर स्क्वायर सेकेंड.
it's the unit also. So we'll see that. Just draw this particular diagram. This is the settled particle, that is the sludge removal. Dono side mein, sludge removal, settled particles removal. In case I move forward and if you are not written or you are not drawn anything, do let me know. Unmute and let me know. Do not write it in the chat section because I am not seeing the chat section now. Okay. I'll move forward. See. इसी को एक्सप्लेन किया है कि द लिक्विड राइज वेलोसिटी विच इज नथिंग बट योर वी ओ ओके लिक्विड राइज वेलोसिटी और ओवरफ्लो वेलोसिटी विच इज कॉल्ड द ओवरफ्लो रेट बिकॉज द वॉटर इज फ्लोइंग ओवर द टॉप ऑफ द टैंक इन टू द वियर सिस्टम बराबर वॉटर इज फ्लोइंग ओवर द टैंक टू द आउटफ्लो थ्रू द वियर सिस्टम Okay, so that flow velocity, okay, by which the water is overflowing through the weir, covering the whole cross section, covering the whole surface area and then moving, overflowing through the outflow. Okay, so that velocity is nothing but the overflow velocity. This term is also referred as surface loading rate. इसके बहुत सारे नाम हैं ओवरफ्लो रेट तो बोलते हैं सरफेस लोडिंग रेट भी बोलते हैं सरफेस ओवरफ्लो रेट भी बोलते हैं SOR कभी कभी सिर्फ SOR इज इक्वल टू SADR रहेगा सो दैट इज नथिंग बट योर सरफेस ओवरफ्लो रेट ओके एंड इट्स यूनिट्स आर डिस्चार्ज पर यूनिट प्लान एरिया और द सरफेस एरिया एनी वर्ड यू कैन यूज बस क्रॉस सेक्शन एरिया इज डिफरेंट करेक्ट क्रॉस सेक्शन एरिया तुमको पता है अगर मैं उसको क्रॉस सेक्शन उसका कट करूं मैं उसको अगर ओके जिस वे से फ्लो हो रहा है उस वे से मैं अगर उसको कट कर दू क्रॉस सेक्शन ले लू उसका दैट इज कॉल्ड द क्रॉस सेक्शन एरिया वी आर टॉकिंग अबाउट द प्लान एरिया और द सरफेस एरिया ठीक है सो इट्स यूनिट आर द डिस्चार्ज पर यूनिट प्लान एरिया विच इज नथिंग बट मीटर क्यूब पर मीटर स्क्वायर एंड डी मतलब डे क्योंकि हम लोग मीटर क्यूब पर सेकेंड ऑब्वियसली लेकिन यहाँ पे जो डिस्चार्ज है वो पर सेकेंड का एक दिन में कितना डिस्चार्ज आ रहा है वैसे मेजर करते हैं ना बराबर एक दिन में कितना बैच ऑफ वाटर ट्रीट हो रहा है उस सेडिमेंटेशन टैंक से ऐसे मेजर करते हैं ना
एक दिन का लेते हैं, सो दैट इज वाई मीटर क्यूब पर डे मीटर पर मीटर स्क्वायर. ऑब्वियसली इट कम्स टू सेम ओनली लाइक मीटर क्यूब पर डे अगर डिस्चार्ज लू एंड पर मीटर स्क्वायर करो, सो इट बिकम्स मीटर क्यूब पर डे मीटर स्क्वायर. ओके, सो दैट बिकम्स द यूनिट ऑफ द सरफेस लोडिंग रेट. ओके, लाइक हियर इट इज गिवन वी ओ दैट इज डिस्चार्ज अपॉन सरफेस एरिया. जब भी हम डिस्चार्ज बोलते हैं क्यू, ओके, सो दैट इज नथिंग बट वॉल्यूम अपॉन टाइम. मैंने बताया ना डिस्चार्ज मतलब फ्लो रेट, मतलब कितना क्वांटिटी ऑफ वाटर कितने रेट से फ्लो रहा है, रेट मतलब टाइम. ओके, सो वॉल्यूम अपॉन टाइम इज नथिंग बट योर डिस्चार्ज अपॉन द सरफेस एरिया. ठीक है, नाउ वॉल्यूम अगर हमको फाइंड आउट करना है टैंक का, तो यू नो वॉल्यूम इज नथिंग बट द एरिया इनटू द डेप्थ. करेक्ट, एरिया इनटू डेप्थ गिव्स मी वॉल्यूम. सो दिस सरफेस एरिया इनटू द डेप्थ, इसमें भी अगर मैं बोलू तो दिस सरफेस एरिया अपॉन द डेप्थ विल गिव मी वॉल्यूम. ओके, सो डिवाइडेड बाय टाइम डिवाइडेड बाय द सरफेस एरिया. तो देन अगर इसका सरफेस एरिया निकाल दू, सो देन मी व्हाट आई गेट इज डेप्थ अपॉन टाइम व्हिच इज नथिंग बट द लिक्विड वेलोसिटी, बराबर, फ्लो वेलोसिटी वी वन डेप्थ अपॉन टाइम. सो दैट इज नथिंग बट माय वी. ओके, और दैट डेप्थ अपॉन टाइम एक्चुअली आई ऑल्सो गिव्स द वी एस ऑल्सो सेटलिंग वेलोसिटी, राइट. ठीक, डेप्थ अपॉन टाइम दैट इज लिक्विड वेलोसिटी, और या फिर हम लोग उसको जैसे वी ओ लिखते थे. नाउ हम जब सेटलिंग वेलोसिटी बोलते हैं, वो सेटलिंग वेलोसिटी जो है ये वी ओ से ज्यादा होना चाहिए, तो ये जो है पार्टिकल सेटल डाउन हो जाएंगे. ओके, मतलब जिस वेलोसिटी से ये पूरा डेप्थ कवर कर रहे हैं पार्टिकल्स, वो वेलोसिटी ज्यादा होनी चाहिए पार्टिकल का. अदरवाइज क्या होगा, ये जो फ्लो वेलोसिटी है वो पार्टिकल्स को भी लेके निकलेगा आउट फ्लो. ओके, सो वो नहीं होने के लिए द सेटलिंग वेलोसिटी हैज टू बी मोर देन द फ्लो वेलोसिटी. ओके, सो दैट हैज टू बी मोर. सो यहाँ पे जो लिखा है दैट एज लॉन्ग एज द सेटलिंग वेलोसिटी इज मोर देन द ओवरफ्लो वेलोसिटी या फिर फ्लो वेलोसिटी, द पार्टिकल्स विल सेटल डाउन. अगर वी एस कम है, अगर पार्टिकल्स का सेटलिंग वेलोसिटी कम है, ओके, देन द पार्टिकल्स वो भी ओवरफ्लो हो जाएंगे वाटर के साथ. ओके, और ये याद रखो, हमेशा बोलते टाइम हम जब वी ओ बोलते हैं या वी वन, इट इज द फ्लो वेलोसिटी या सरफेस ओवरफ्लो रेट या ओवरफ्लो वेलोसिटी ऑफ द वाटर. जब हम वी एस बोलते हैं तो इट इज द सेटलिंग वेलोसिटी ऑफ द पार्टिकल. ओके, सो राइट डाउन दिस एवरीथिंग, द कंप्लीट थिंग.
I hope you are writing it and you have written this. I'll move forward. In case if you are not written it, do let me know. मुझे अभी समझ में नहीं आएगा if you have written it or not. Now, for horizontally flowing rectangular tank, बराबर ना horizontal flow, inlet to outlet. Let the water be contained with the uniformly distributed sediment which enters the tank with uniform velocity v. ठीक है, पूरे sediments, पूरे throughout the water spread है, uniformly distributed है, and it is entering the tank with a velocity of v. If Q is the discharge entering the basin, the flow velocity is given as Q upon area. अब इसमें कौन सा area आएगा? So this B upon V into H, and V into H is nothing but the cross section area. Now you understand? अभी discharge upon area. तो area कौन सा लेने का? जिस एरिया से वो फ्लो हो रहा है. फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे क्या हो रहा था? द डिस्चार्ज वॉज फ्लोइंग थ्रू द एरिया ऑफ द टैंक विच इज ए एस. ओके, इज थ्रू दिस एरिया, सो दैट इज वाई ये ए एस लिया था, बराबर. लेकिन यहाँ पे क्या हो रहा है? इन द टैंक रेक्टेंगुलर डिस्चार्ज जो है वो आ रहा है फ्रॉम द इनलेट चैम्बर. फॉर एग्जाम्पल इस साइड से आ रहा है एंड इट इज पासिंग थ्रू द क्रॉस सेक्शन एरिया. ऐसे ही क्या बॉटम से आ रहा है एंड देन इट इज स्प्रेडिंग थ्रू द सरफेस एरिया, प्लान एरिया? नहीं ना, जैसे वो ऊपर वाले टैंक में था, एक साइड से आ रहा है. तो ये कौन से एरिया से पास हो रहा है? सो इट इज पासिंग थ्रू द क्रॉस सेक्शन एरिया बी एच, बराबर. इट इज कवरिंग, द डिस्चार्ज इज कवरिंग द क्रॉस सेक्शन. हर एक सेक्शन में क्रॉस सेक्शन एरिया कवर होते होते बाहर जाएगा, बराबर. नीचे से स्प्रेड सरफेस एरिया पे स्प्रेड होके नहीं जाएगा, करेक्ट. सो दैट हमको यहाँ पे जो है क्रॉस सेक्शन एरिया देगा. ये ध्यान रखो, डिपेंडिंग अपॉन डिस्चार्ज तुम्हारा कैसे है इन द बेसिन, इट इज थ्रू विच एरिया, थ्रू सरफेस एरिया इट इज कमिंग द डिस्चार्ज और थ्रू द क्रॉस सेक्शन एरिया द डिस्चार्ज इज कमिंग. In this rectangular tank, when the water is entering from the inlet chamber and going to the outlet chamber, covering the length of the tank, that means the water is entering through the cross-section area of the tank. Okay? So, if Q is the discharge entering the basin, the flow velocity, jo hum log discharge upon area lete hai. So, yahan pe flow velocity kya hoga? Discharge upon the cross-section area. बराबर, क्योंकि तुम्हारा जो डिस्चार्ज है वो भी एक थ्रू द क्रॉस सेक्शन पास हो रहा है ना, थ्रू द क्रॉस सेक्शन पास हो रहा है, बराबर. ऊपर वाले डायग्राम में इट वाज लाइक दिस हॉरिजॉन्ट, सॉरी वर्टिकली अबव, हियर इट इज मूविंग थ्रू द क्रॉस सेक्शन. ओके, सो दैट इज माय डिस्चार्ज अपॉन बी इनटू एच विल बी द फ्लो वेलोसिटी इन द रेक्टेंगुलर टैंक व्हेन द वाटर इज एंटरिंग फ्रॉम इनलेट चेंबर या इनलेट पाइप टू द आउटलेट पाइप कवरिंग द length of the tank. Okay, so now यहाँ पे flow velocity समझ में आ गया कि Q upon BH है, लेकिन फिर the settling velocity, particles तो ऐसे ही settle होने वाले हैं vertically downwards, correct? जैसे ऊपर वाले tank में थे, it is going to settle down vertically downwards, correct? So now when you take this ratio V upon VS, ये small V होना चाहिए, capital V नहीं. V, that is the flow velocity divided by the settling velocity, is equal to L upon H, right? Because this V is going to cover the length, flow velocity, and this Vs, settling velocity of the particle, is going to cover the height, or you can say the depth of the water in the tank. Okay, so then Vs we can get as V into H upon L, correct? And V we know now only what you have written, that is Q upon B into H. This thus gives us Vs as equal to Q upon BL, which is nothing but Q upon AS, that is surface area. Okay? Now ये actually तुमको अगर मैं निकाल के नहीं देती तो भी तुमको समझ में आ जाता, क्योंकि हम लोग जब velocity बोलते हैं कोई चीज का
और उसको हमको डिस्चार्ज पर यूनिट एरिया में अगर बताना है तो इट विल बी एरिया विच इट इज कवरिंग थ्रू विच इट इज फ्लोइंग बराबर द फ्लो वेलोसिटी इज फ्लोइंग थ्रू द क्रॉस सेक्शन एरिया तो क्यू अपॉन बी एच द सेटलिंग वेलोसिटी ऑफ द पार्टिकल इज थ्रू द सरफेस एरिया और व्हाट यू कैन सी इज अ प्लान एरिया ऑफ द टैंक बराबर थ्रू द सरफेस एरिया बराबर सो दैट सरफेस एरिया यू विल टेक दैट इज बी अपॉन एल ओके नाउ अभी मुझे पता है कि डिस्चार्ज अपॉन सरफेस एरिया इज नथिंग बट द ओवरफ्लो रेट बराबर ओवरफ्लो रेट में तुमको ये याद ही रखने का है हम लोग उसको सरफेस ओवरफ्लो रेट भी बोलते हैं क्योंकि हम लोग उसमें सरफेस एरिया कंसिडर करते हैं तो ओवरफ्लो रेट में ये एरिया जो है वो ए एस ही रहता है ओके सो दैट इज डिस्चार्ज अपॉन सरफेस एरिया इज नथिंग बट द ओवरफ्लो रेट ये हमको याद ही रखना है ठीक है तो यहाँ पे जो है वी एस नाउ बिकम्स इक्वल टू द ओवरफ्लो रेट दैट इज and q upon as is nothing but the overflow rate okay thus surface overflow rate can be said to be representing the settling velocity of the slowest settling particle which are 100% removed okay that is abhi humne pehle isme dekha tha ki settling velocity jo hai that has to be you know more than the overflow velocity okay overflow rate I mean vo ओके और यू कुड सी द फ्लो वेलोसिटी बराबर इट हैज टू बी मोर तो ही जाके वो सेटल होगा ना अगर नहीं वो सेटलिंग वेलोसिटी अगर कम है तो वो ओवरफ्लो हो जाएगा पानी के साथ फ्लो वेलोसिटी के साथ चला जाएगा आउटलेट चेंबर में बराबर सो इस फॉर्मूले से भी हमको पता चल जाता है कि वी एस इज इक्वल टू द सरफेस ओवरफ्लो रेट इसका मीनिंग क्या है कि जो सबसे धीरे भी सेटल हो रहा है पार्टिकल जिस पार्टिकल का सेटलिंग वेलोसिटी मतलब बहुत कम है कम से कम है लेकिन कम से कम भी पार्टिकल वो वेलोसिटी उतना होना चाहिए कि दैट इट हैज टू बी इक्वल टू द ओवरफ्लो वेलोसिटी वी ओ देन एंड ओनली देन इट कैन सेटल डाउन ओके अगर उसका ओवरफ्लो वेलोसिटी से भी कम है सेटलिंग वेलोसिटी देन वो सेटल डाउन नहीं होगा वो तुम्हारा डिस्चार्ज पानी के साथ आउटलेट में चला जाएगा ओके सो ऑब्वियसली सेटलिंग वेलोसिटी हैज टू बी मोर देन द ओवरफ्लो हैज टू बी मोर देन द ओवरफ्लो वेलोसिटी सो दैट द पार्टिकल्स कुड सेटल डाउन बट अगर हम एवरी पार्टिकल विल हैव डिफरेंट काइंड ऑफ वेलोसिटी राइट नॉट लाइक एवरी पार्टिकल विल हैव द सेम वेलोसिटी तो जो स्लोएस्ट मूविंग पार्टिकल भी है उसका भी कम से कम इतना वेलोसिटी होना चाहिए कि वो इक्वल हो जाए ओवरफ्लो वेलोसिटी का तो ही वो सेटल हो सकता है अगर वो कम हुआ देन अगेन इट विल यू नो फ्लो विद द डिस्चार्ज टू द आउटलेट चैंबर ओके सो दैट इज एवरीथिंग राइट डाउन दिस
write down everything. ये हमेशा याद रखना, जब भी हम लोग यहाँ पे एच लिखते हैं ना, तो इधर डेप्थ ऑफ वाटर इन द टैंक बोला है। जहां पे भी कैलकुलेशन में एच आता है, इट इज नेवर द एच, आई मीन द डेप्थ ऑफ द टैंक, इट इज ऑलवेज द डेप्थ ऑफ द वाटर इन द टैंक। क्योंकि हम लोग सारा चीज फ्लो वेलोसिटी से फाइंड आउट कर रहे हैं, मतलब वाटर के क्वांटिटी से फाइंड आउट करते हैं ना। अगर मैं क्यू भी बोलती हूँ तो इट इज द क्वांटिटी ऑफ द वाटर, बराबर। डिस्चार्ज बोले तो हम लोग वाटर बोलेंगे। अगर मैं इसका वॉल्यूम अपॉन टाइम लेती हूँ तो वॉल्यूम ऑल्सो विल बी एल इंटू बी इंटू एच, बट दैट वॉल्यूम विल बी वॉल्यूम ऑफ वाटर। ओके, वी आर सपोज टू टेक द डेप्थ ऑफ द वाटर एंड नॉट द डेप्थ ऑफ द टैंक। डेप्थ ऑफ द टैंक थोड़ा डिफरेंट होता है। डेप्थ ऑफ द टैंक में हम लोग जो है फ्री बोर्ड एक्स्ट्रा रखते हैं ना, वो फ्री बोर्ड बाद में एच में कंसिडर करना है। बाद में इन द सेंस एच अगर तुम लोग फाइंड आउट करते हैं या एंड में यू विल एड अ सर्टेन स्पेसिफिक अमाउंट से 0.5 मीटर ऑफ फ्री बोर्ड, बट वेरेवर इन कैलकुलेशन व्हेन यू आर यूजिंग दिस एच इज नथिंग बट द डेप्थ ऑफ द वाटर, बिकॉज उतने डेप्थ में ही वाटर रहता है। ओके, और उतने ही डेप्थ मतलब उतने ही क्वांटिटी ऑफ वाटर से सारे पैरामीटर्स निकलते हैं। ओके, सो दिस एच इज ऑलवेज द डेप्थ ऑफ द वाटर इन द टैंक।